गुजरात में जो तबाही हो रही है उसका असली विलन कौन है, रीजन जानकर दिमाग हिल जाएगा। विलन है गुजरात के पास वाला अरेबियन सी। इस बार गर्मी इतनी ज्यादा पड़ी कि समंदर का पानी गैस पे रखे उबलते पानी की तरह गर्म हो गया और गर्म पानी से क्या निकलती है, बहुत सारी भाप। यही बहुत सारी भाप ऊपर जाकर आसमान से भरे बादल बन गई। अब बादल इतने भारी हो गए कि उनको फटना ही था। क्योंकि गुजरात समंदर के सबसे करीब है तो सारा का सारा पानी गुजरात पर गिर गया। पहले ना रीजन डी कोड, तो अपने दोस्त को वीडियो शेयर करो और असली वजह बताओ।